आज इस वीडियो में बताऊंगा कोरेक्स डीएक्स के बारे में, जो कि अगर आप ड्राई कफ से परेशान है, कोल्ड से परेशान है, शोर थ्रोट से यानी कि गले में खराश है और आप बहुत ही बार परेशान हैं, आपको ड्राई कफ है, सूखी खांसी है, तो सूखी खांसी की बेस्ट मेडिसिन आपको लेकर मैं ये इस मेडिसिन की ये कफ सिरप जो है कोरेक्स डीएक्स, आप अच्छे से इसको देख लें। ड्राई कफ के लिए, कोल्ड के लिए, शोर थ्रोट के लिए, जो कि अल्कोहल फ्री, कोडीन फ्री ये मेडिसिन, ये सिरप है और बहुत ही अच्छा रिस्पांस देती है। तो एक बार आप ट्राई करें और कितना आपको राहत मिलती है कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको राहत मिली कि नहीं मिला। जो भी जैसा भी आपको हो एक बार कमेंट में ज़रूर बताएं। ओके।